जी सत श्री अकाल सारिਆਂ ਨੂੰ ਅੱਜ मैं आपका पहला व्लॉग शूट करने आने रब का नाम लेके सो अपने चैनल ਨੂੰ सबसक्राइब करो तो इन्हू सपोर्ट करो। तो अज भाई मैं थोनू अपने उरे जो भी मैं जानवर रखे हुए ने पंछी रखे हुए ने उन्होंने मैं मिलाऊंगा। तो चलो जी थोनू दिखाना है मैं आ देखो जी आ मैं पंछी रखे हुए ने जी ये तोते ने। अज मैं थोनू इन्हों उड़ा के भी दिखाऊंगा जी। चलो थोनू उड़ा के दिखाना है। वो तो पहला आप थोड़े जे बूहे दरवाजे बंद कर लीए ताकि ये उड़ ना जान बाहर तो, क्योंकि जे बाहर उड़ गए तो फिर आपू दिक्कत हो जूगी इन्हों फड़न वास्ते। तो सब तो पहला आप कर लीए विंडोज बंद सारी मतलब दरवाजे। सब तो पहला किया जी इधर दरवाजा बंद, फिर कर रहे हैं आप इधर इधर किया दरवाजा बंद, इधर गुरु वाला भी बाबे वाला कमरा भी बंद किया आप, इधर किचन भी बंद करती आप। तो चलो आप इन्हों बारी बारी तो फड़ते हैं इजाद करते हैं जी। चलो करते हैं स्टार्ट करते हैं इन्हों फड़ना। सारे तो पहला जी इन्होंने खोली आप लोक कमेंट आ खुल गई लोक उस तो वड्डा लॉक खोल लिया जी। इन्हों का सारा गेट ही खोल लिया जी आप। हुण इन्होंने मैं थोनू फड़ के दिखाना आ देखो जी ये पकड़िया गया जी। थोनू दिखाना मैं नेड़ दी एवें जी देखो ये मैनू वड्डन की कोशिश कर रहा मैं थोड़ा जी देखो माइंड करो देखो इन्हों मैं थोड़ा उड़ा के दिखाना है। ये चलो देखो जी उड़ गया वो बह गया जाके जी। वो देखो जी वो बैठ गया ये आ बैठ गया ये इन उड़ाने उरों उड़ गया ये गया आपके पिंजरे के उत्ते। बाकी भी छड्ड दें जी ये तो एक ही फड़िया गया हजे। इन्होंने फड़ना थोड़ा जहा मुश्किल है क्योंकि वड्ड भी सकते हैं जे कोई न्यू एक्सपीरियंस है। आ देखो जो करीब तो दिखाइए ना थोनू बहुत प्यारे ला ये ना ये ब्रीड का नाम है जी बजीस। ये आस्ट्रेलिया की ब्रीड है। तो अज मैं थोनू दिखा रहा इन्हों उड़ा के थोड़ा जहा माइंड थोड़ा कुछ आप पकड़ने की कोशिश कर रहे हैं तो काफ़ी उड़ रहा है। एक तो जी मेरे हाथ च कैमरे करके एक वड्ड भी सकते हैं। देखो ये कैमरे करके थोड़ी दिक्कत हो रही है जी। ये आ देखो जी ये दूसरी फीमेल फड़ ली एक आप पहला जोड़ा उत्ते तुम दिख रहा वो मेल है। ये थोड़ा जहा इनू ऐ फड़िया भी माइंड करो क्योंकि ये थोड़ी वड्ड लंबी है जी। इनू छड्ड दिंदे बिना तेरे तेरे तो भाई इत्थे हुणी अपने तो गलती हो गई सी जी। गलती तो है डोर फिर तो खुल गया सी मैं लॉक लाना भुल गया सी तो जी वो देखो जी वो भी बैठ गई जाके आपके पिंजरे से दोबारा तो। चलो थोनू दूजे भी बाकी खोल के दिखाने। तो हेलो गाइस आज दूजी भी आप फड़ लीए जी। ये भी एक फीमेल है ये ग्रीन कलर की फीमेल है। ये वाइल्ड च भी आस्ट्रेलिया च आही कलर पाया जाता है। ये थोड़ा शोर कर रही है जी। ये वो देखो जी उड़ाती है बैठूगी जाके पिंजरे से वो बैठ गई है जी। दूजी येलो भी फड़ के दिखाने आपू बहुत सोहना कलर है येलो का थोड़ा विच क्रीमीनो कलर है च। बाकी हम दिखाने हैं जोड़े एक्सपर्ट ने बाई वो जरूर दस्यो ये किहड़ा कलर है। तो हैलो गाइस आप क्रीमीनो बजी भी फड़ ली है फीमेल है भी एक बहुत सोहने कलर की है। ये मैं बहुत घट खुली छड्डदा हुंदा क्योंकि ये एक पंख डैमेज है मतलब टुट ही गया वो जी। ये उड़ नहीं सकती वो पंख के बिना टुट चुके है। और देख पा रहे होंगे आ देखो आ देखो जी ये बहुत घट उड़ रही है जी। वो देखो पूरे डिग्गी जी इन्हू मैं उड़ाने की कोशिश कर रहा पर उड़ नहीं पा रही। सो भाई एक बार मैं वीडियो वास्ते सिर्फ खोली है मैं खोलता नहीं इन्हू परेशान नहीं करना चाहता क्योंकि बेचारी ये उड़ नहीं सकती। वो देखो भाई उधर जाके बढ़ रही है ये बार बार उधर जा रही है। इन बेचारे आप फड़ते ही हैं उरों बस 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 देखो जी मैं थोड़े सामने छड्ड के दिखा रहा कोई
ਝੂਠ ਨਹੀਂ ਬੋਲ ਰਿਹਾ, ਮੈਂ ਬਹੁਤ ਘੱਟ ਉੱਡ ਪਾਉਂਦੀ ਉਹ ਗਿਰ ਗਈ ਸੀ। ਤਾਂ ਜੀ ਸਿਰਫ ਵੀਡੀਓ ਵਾਸਤੇ ਖੋਲ੍ਹਿਆ, ਮੈਂ ਐਵੇਂ ਖੋਲ੍ਹਦਾ ਨਹੀਂ ਕਿਉਂਕਿ ਪੰਛੀ ਨੂੰ ਤੰਗ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਆਪਾਂ ਉਹ ਛੱਡਤਾ ਜੀ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਦਿਖਾਉਣਾ। ਇਹ ਦੇਖੋ ਜੀ, ਇਹ ਉਰੇ ਆ ਕੇ ਬਹਿ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਉਹਨੂੰ ਪੂੰਛ ਤੋਂ ਫੜ ਲਿਆ ਕਰੋ। ਪੂੰਛ ਦੇ ਜਮਾ ਕਿਨਾਰੇ ਮਤਲਬ ਮੇਨ ਪੁਆਇੰਟ ਤੋਂ ਫੜਿਓ ਜੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਐਵੇਂ ਜੇ ਆਪਾਂ ਉੱਧਰੋਂ ਫੜ ਲਾਂਗੇ ਪਿੱਛੋਂ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਪੂੰਛ ਟੁੱਟ ਜੂਗੀ ਜੀ। ਹੁਣ ਦਿਖਾਉਣਾ ਮੈਂ, ਜਿਵੇਂ ਵਿੱਚ ਵਿਚਾਰਨਾ ਕਦੇ ਗਲਤੀ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਜਿਵੇਂ ਇਹਦੀ ਪੂੰਛ ਦਾ ਫੰਗ ਟੁੱਟ ਗਿਆ ਜੀ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿਖਾਉਣਾ ਅਤੇ ਮੈਕਸੀਮਮ ਮੈਂ ਇੰਨਾ ਕੁ ਕੇਜ ਰੱਖਿਆ ਕਿਉਂਕਿ ਬਈ ਮੈਂ 4 ਹੀ ਵਜੀ ਰੱਖੇ ਨੇ, ਅਤੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵਜੀ ਲਿਆਵਾਂਗੇ ਜੇ ਆਪਾਂ ਗਾਂ ਤਾਂ ਜ਼ਰੂਰ ਆਪਾਂ ਵੱਡਾ ਕੇਜ ਬਣਵਾਵਾਂਗੇ। ਅਤੇ ਉਹ ਬੈਠੀ ਜੀ ਦੇਖੋ ਇੱਕ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿਖਾਉਣਾ ਯਾਰ ਕਰੀਬ ਤੋਂ, ਉਹ ਉੱਡ ਗਈ ਆ ਬਈ, ਉਹ ਸੀਗੀਆਂ ਉੱਧਰ ਉੱਡ ਰਹੇ ਨੇ ਹੁਣ ਉਹਨੂੰ, ਉਹ ਵੀ ਆ ਸੀਗਾ ਕਰੀਬ ਤੋਂ ਦੇਖੋ, ਇਹ ਉੱਡ ਗਈਆਂ ਨੇ, ਉਹ ਉੱਡ ਕੇ ਬੈਠ ਗਈ ਜੀ। ਤੋ ਜੀ ਤਾਂ ਉਰੇ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਜੀ ਆਪਾਂ ਵਲੋਗ ਦੀ ਐਂਡਿੰਗ। ਤਾਂ ਜੀ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਫਿਰ ਤੋਂ ਮੇਰੀ ਪਿਆਰ ਭਰੀ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ, ਅਤੇ ਪਲੀਜ਼ ਚੈਨਲ ਨੂੰ ਸਪੋਰਟ ਕਰਿਓ।